इमेजिन करें सिर्फ कुछ क्लिक्स में अपना खुद का गाना क्रिएट करना। The sky so endless blue, a gentle breeze whispers through. ब्रेव एआई से ये काम एकदम एफर्टलेस हो जाता है। ब्रेव एआई के साथ आप टेक्स्ट टू सॉन्ग जनरेट कर सकते हो या अपने गाने को आसानी से कस्टमाइज कर सकते हो। चलिए देखते हैं ये कैसे काम करता है। पहले सॉन्ग डिस्क्रिप्शन एंटर करें, फिर जनरेट म्यूजिक पर क्लिक करें। कुछ ही मोमेंट्स में ब्रेव एआई आपके लिए एक गाना तैयार कर देता है लिरिक्स के साथ। आप तुरंत प्रीव्यू कर सकते हो। Neon lights about to explode. We were young, no one told us so. Dancing on the edge of time. Youth was just a flawless crime. Neon lights about to explode. We were young, no one told us so. Dancing on the edge of time. Youth was just a flawless rhyme. और अगर अच्छा लगे तो डाउनलोड पर क्लिक करके अपनी क्रिएशन सेव कर ले। लेकिन अगर आपको कुछ और पर्सनलाइज चाहिए तो आता है कस्टम मोड। यहाँ आप अपने खुद के लिरिक्स एंटर कर सकते हो, म्यूजिक का स्टाइल चूज कर सकते हो और अपने गाने को एक यूनिक टाइटल दे सकते हो। जनरेट म्यूजिक पे क्लिक करें और देखें कैसे ब्रेव एआई आपके विजन को जिंदा कर देता है। जब आपका कस्टम गाना तैयार हो जाए उसका प्रीव्यू करें ताकि ये वही हो जो आपने इमेजिन किया था। The sky so endless blue, a gentle breeze whispers through. Golden fields and rivers wide, nature's arms where peace resides. Beneath the sky so endless blue, a gentle breeze whispers through. Golden fields and rivers wide, nature's arms where peace resides. अगर सब कुछ परफेक्ट लगे तो डाउनलोड पर क्लिक करें और अपनी मास्टरपीस का मजा लें। रुकिए जरा, क्या आप अपने किसी प्रोजेक्ट के लिए साउंड इफेक्ट जनरेट करना चाहते हो? तो बस साउंड इफेक्ट जनरेशन पर क्लिक करें, अपना टेक्स्ट प्रॉम्प्ट डालिए और जनरेट पर क्लिक करें। ये आपके लिए साउंड इफेक्ट बस कुछ क्लिक्स में क्रिएट कर देगा। प्रीव्यू करके देखें। और अगर सब कुछ परफेक्ट लगे तो डाउनलोड पर क्लिक करके अपनी क्रिएशन को सेव कर लें। ब्रेव एआई म्यूजिक क्रिएशन को फन, एक्सेसिबल और सबके लिए सरप्राइजिंगली बना देता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही बेहतरीन वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।